क्या होगा अगर तुम 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आ रही छींक को अंदर ही रोक लो तो? और क्या इससे तुम्हारी मौत भी हो सकती है? तो देखो, जब हमारी नाक के अंदर धूल, मिर्च या कोई वायरस घुस जाता है तो हमारा शरीर फौरन उसे बाहर फेंकने के लिए छींक मारता है, जिसकी स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटा भी हो सकती है। लेकिन अगर हम इतने तेज हवा और दबाव को नाक या मुंह से बाहर निकलने से रोकते हैं तो इससे हमारे शरीर को भारी नुकसान हो सकता है, जैसे कान के पर्दे फट जाना, नाक की नसें फटना, गले में इंजरी हो जाना, और यहाँ तक के इससे ब्रेन में प्रेशर भी बढ़ सकता है, जिससे ब्रेन हेमरेज तक हो सकता है। और एक खतरनाक रिपोर्ट के मुताबिक कुछ लोग छींक रोकने के दौरान अपनी जान भी गंवा चुके हैं।